अच्छा, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये एक टीवी है और मैं यहाँ पे मेन्यू का बटन दबाता हूँ तो ये ऑप्शन आ जाती है 6.0। तो मैं 5.5 को ढूंढने की कोशिश करता हूँ। ये नीचे आके 5.5 को ढूंढने की कोशिश करता हूँ तो मुझे 5.5M वाला ऑप्शन नहीं मिलता, 6.0 और 6.5, और यहाँ पे आवाज़ ठीक नहीं होती। तो यहाँ पे 5.5 को हम इनेबल कैसे करते हैं, ये बहुत सिंपल और आसान तरीका है। चाइना का कोई भी रिमोट हो, उसके यहाँ पे एक खुफिया बटन लगा होता है जिसे हम डायरेक्ट नहीं दबा सकते, किसी चीज़ की मदद से उसे दबाना पड़ता है। ये देखें, मैं इसे इस चीज़ की मदद से दबाऊंगा तो यहाँ पे फैक्ट्री लिखा आ जाएगा। इसे फिर दबाऊंगा तो बैलेंस लिखा आ जाएगा। इसे फिर दबाऊंगा तो इस तरह फैक्ट्री हमारे सामने ओपन हो जाएगी। उसके बाद आवाज़ बंद करने वाला बटन दबाऊंगा, एक दफ़ा दबाया, दूसरी दफ़ा, किसी टीवी के 2 दफ़ा दबाने से सेटअप सेलेक्ट वाली ऑप्शन आ जाती है, किसी के यहाँ होती है और किसी के यहाँ होती है। किसी टीवी पर 3 दफ़ा ये बटन दबाने से सेटअप सेलेक्ट वाली ऑप्शन आती है, लेकिन यहाँ पे 2 दफ़ा दबाने से सेटअप सेलेक्ट वाली ऑप्शन आ गई है। तो अभी मैं आवाज़ वाले बटन से, आवाज़ कम करने, चैनल बैक करने वाले बटन से सेटअप सेलेक्ट पे आ जाऊँगा। ठीक है, सेटअप सेलेक्ट को फिर आवाज़ ज़्यादा करने वाले बटन से 1 पे कर लूँगा। ठीक है, ये 0 पे है, इसे 1 पे कर लूँगा। अब ये मेन्यू आगे जाएगा, अदरवाइज़ 2 या 3 पे रुका रहता है। ये करने के बाद आवाज़ बंद करने वाला बटन दबाऊँगा तो ये ऑप्शन आगे चले गए। फिर आवाज़ बंद करने वाला बटन दबाया तो ये ऑप्शन मज़ीद आगे चले गए। फिर आवाज़ बंद करने वाला बटन दबाया, इस तरह दबाते जाएं। यहाँ जहाँ पे आपको ये 4.5M ये साउंड वाले सिस्टम जब तक नहीं आते, आप लोगों को आवाज़ बंद करने वाला बटन दबाते रहना है। ठीक है, 9, 10 पे, 8 पे, किसी टीवी के 12 पे ये आ जाता है। लेकिन हमारा मकसद है इन ऑप्शन को तलाश करना, जहाँ भी आए वहाँ पे रोक दें। तो उसके बाद चैनल बैक करने वाले बटन से हम आ जाएंगे 5.5M पे। ये देखें 0 है, मतलब कि ये डिसेबल हो चुका है। तो आवाज़ ज़्यादा करने वाला बटन दबाएंगे तो ये देखें ये इनेबल हो गया। ठीक है, उसके बाद हम 4.5 को भी इनेबल कर देते हैं। आवाज़ ज़्यादा करने वाले बटन से इनेबल होता है और इसी से ही डिसेबल हो जाता है। ये इनेबल हो गया। उसके बाद जनाब इसी खुफिया बटन को एक दफ़ा दबाएं तो ये सब कुछ चला गया। अभी मेन्यू का बटन दबाते हैं, ये देखें, और ये 5.5 ऑप्शन जो है वो ऑन हो चुका है। ठीक है, ये देख सकते हैं। ये इसका सिंपल सा तरीकाकार था। फिर भी आपको समझ ना आए और आप चाहें कि सेम आप जैसे टीवी पे ही आपको सिखाया जाए तो मैसेज कर दीजिएगा, उसकी वीडियो भी बनाकर आपको सेंड कर दी जाएगी।